फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक फेमस पोएम जिसका नाम है सोलिटरी रीपर्स, जो लिखी गई है विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा। फ्रेंड्स, सोलिटरी का मतलब होता है अकेला और रीपर का मतलब होता है फसल काटने वाली। पोइट का जन्म 7 अप्रैल 1770 में हुआ और इनकी मृत्यु 23 अप्रैल 1850 में हुई। शॉर्ट इंट्रोडक्शन देख लेते हैं इस पोएम का, ताकि हम चीज़ों को इस पोएम को अच्छे से समझ पाएं। इस पोएम में पोइट एक यंग वुमेन को देखता है जो खेतों में फसल काट रही है और साथ ही एक मधुर गीत गा रही है। पोइट भले ही उसकी भाषा को नहीं समझता, मगर उसके गाने को सुनकर उस गाने में खो जाता है। अब स्टार्ट करते हैं पोएम और लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन करता हूँ और चीज़ों को समझाने का प्रयास करता हूँ। बिहोल्ड हर सिंगल इन द फील्ड, यानी उसे देखो किस तरह वो खेत में अकेली खड़ी है। योन सोलिटरी हाईलैंड लॉस। फ्रेंड्स, यहाँ हाईलैंड एक जगह का नाम है जहाँ पर जो पोइट है वो घूमने गया हुआ है और वहाँ पर वो एक लड़की को खेत में अकेले खड़ी हुई देखता है। रीपिंग एंड सिंगिंग बाय हरसेल्फ, वो फसल को काट रही है और साथ में गाना गा रही है। स्टॉप हियर और जेंटल पास, मैं कंफ्यूजन में था कि मैं यहाँ पर रुकूं या यहाँ से चला जाऊं। अलोन शी कट एंड बेंट द ग्रेन, यानी वो अकेले ही फसल काट रही है और काटी हुई फसल को बांध रही है। एंड सिंग्स अ बैलेंचोली स्ट्रेन, और साथ ही एक दर्द भरा गीत गा रही है। और लिसन फॉर द वॉल प्रोफाउंड इट ओवरफ्लो विथ द साउंड, अरे सुनो, गहरी घाटी उसके गीत से गूंज रही है, यानी कि जो वो गीत गा रही है उस घाटी में, उस वैली में वो ओवरफ्लो हो रहा है। नो नाइट एंजल डिड नेवर चैंट, आज तक किसी भी बुलबुल ने नहीं गाया। नाइट एंजल होता है बुलबुल। आपको भी पता है कि बुलबुल बहुत ज़्यादा मधुर गाना गाती है, उसकी जो आवाज़ है वो ज़्यादा मीठी है। आज तक किसी भी बुलबुल ने नहीं गाया। क्या नहीं गाया? मोर वेलकम नोट टू वेयर बॉन्ड ऑफ ट्रैवलर्स इन सम शेडेड हॉन्ट अमंग अरेबियन सैंड, यानी कभी किसी बुलबुल ने इतना मधुर गाना कभी नहीं गाया होगा किसी थके हुए ट्रैवलर्स के ग्रुप के लिए जो किसी छायादार जगह पर पहुंचे हैं अरब के रेगिस्तान में। ए वॉइस सो थ्रिलिंग नेवर वॉज हेयर, यानी ऐसी थ्रिलिंग आवाज, बेचैन कर देने वाली आवाज कभी नहीं सुनी गई थी। इन स्प्रिंग टाइम फॉर द कुकू बर्ड, स्प्रिंग के मौसम में फ्रेंड्स यहाँ जो कुकू बर्ड है ये एक और मधुर आवाज वाली बर्ड है। ब्रेकिंग द साइलेंस ऑफ द सी, यानी कुकू बर्ड की आवाज समुद्र के सन्नाटे को भी तोड़ देती है। अमंग द फादर्स हेब्रिड्स, फ्रेंड्स यहाँ हेब्रिड्स एक आइलैंड का नाम है, तो पोइट कहता है सबसे दूर हेब्रिड्स के आइलैंड पर जहाँ पर जो कुकू बर्ड की आवाज है वो समुद्र के सन्नाटे को तोड़ती हुई उस आइलैंड तक पहुंच जाती है। आज ये लड़की जो गा रही है उसकी आवाज उसको भी फीका कर देती है। Will no one tell me what she sing, क्या कोई मुझे बताएगा कि ये क्या गा रही है? Perhaps the pleasant number of flow, शायद एक सिंपल सैड सॉन्ग गा रही होगी। For old unhappy for often times, कुछ पूरी दुख भरी घटनाओं को याद करते हुए। And botless long ago, और लड़ाइयाँ जो कई सालों पहले हो चुकी हैं, यानी शायद उसके गानों में एक दुख है जो पुरानी बीती हुई बातों को याद करके वो उस गाने में नजर आ रहा है, यानी कि वो जो गाना सैड सॉन्ग गा रही है। और इज इट सम मोर हम्बल, और क्या ये गाना मोर हम्बल है, मोर विनम्र है। फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे,
उन घटनाओं के बारे में जो रोज की जिंदगी का ही हिस्सा है। यानी कि जो गाना वो लड़की गा रही है वो पोइट खुद नहीं समझ पा रहा, उसकी आवाज़ से मुझे ऐसा लगता है, पोइट को ऐसा लगता है कि वो दुख भरा गाना है। शायद ये दुख भरा गाना उसकी बीती हुई बातों या बीते हुए दुखों या किसी युद्ध के ऊपर हो सकता है, या फिर आज की समस्याओं से ऊपर भी हो सकता है। सो नेचर सोरो लॉस और पेन, शायद ये गाना कुछ दर्द, दया या कुछ खोने के कारण भी हो सकता है। That has been and maybe again, जो हो चुका है या फिर से हो सकता है। यानी पोइट यहाँ गैस कर रहा है वो लेडी क्या गा रही है। Whatever the theme, the made song, यानी जो भी उसे लेडी के गाने का थीम है, यानी जो भी उस लेडी के गाने का थीम था, वो जिस भी बारे में गीत गा रही थी, as if her song could have no ending, वो ऐसा गा रही थी जैसा कि उसका कभी कोई अंत होगा ही नहीं उस गाने का। I saw her singing at her world, मैंने उसे गाते हुए सुना जब वो काम कर रही थी। And over the sickle bending, सिकल होता है दराती, जो गांव देहातों में फसलों को जिससे काटा जाता है, एक काटने की औजार टाइप में होता है। I listen motionless and still, मैंने उस गाने को बिना हिले डुले चुपचाप से खामोशी से सुना। And as I mounted up the hill, और जैसे ही मैं उस पहाड़ पर चढ़ा, the music in my heart borrow, मैं उसके गाने को अपने दिल में साथ लेकर चल पड़ा। Long after it was here no more, तो तब भी जबकि मैं उस गाने को सुनना बहुत पहले ही बंद कर चुका हूँ, कि उस लेडी का गाना उसने काफ़ी थोड़ी देर पहले ही सुना था, पर जो उसका दिल है उस गाने को अपने साथ लेकर चल पड़ता है जब वो पहाड़ों पर चढ़ता है। यानी कि वो उस समय पहाड़ों पर चढ़ते समय उस गाने को नहीं सुन रहा, पर उसे वो चीज़ याद आ रही है, वो गाना जो है वो बार बार याद आ रहा है।